हे गाइस, ट्रैवल यूट्यूब चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी इनेबल कर दीजिए। इससे ये होगा कि जो भी लेटेस्ट वीडियो मैं डालूंगा सबसे पहले आपको मिल पाएगी और आप इन वीडियो का मजा ले पाएंगे। तो गाइस, मैं आपके लाऊं बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉय और ये है आप सभी का फेवरेट आरसी ट्रक। तो गाइस, ये है आरसी ट्रक जो कि है गार्बेज वाला ट्रक जो उसको सबसे अलग बनाता है। ठीक है गाइज, और इस पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है द बेस्ट वेलकम गिफ्ट फॉर द चिल्ड्रन। रिमोट कंट्रोल की यहाँ पे इमेज दी गई है और ये पीछे ओपन होता है इसका, और ये भी पीछे का इसका मूविंग पार्ट्स है। यहाँ लिखा हुआ है ट्रक, यहाँ लिखा हुआ है कार मॉडल्स आरसी। तो गाइज पीछे देख लेते हैं, पीछे जो लिखा हुआ है यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं कि आपको इसमें बैटरी इंस्टॉल करनी पड़ेगी। ऑन ऑफ का स्विच है और रिमोट में भी 2 बैटरी आपकी लगेगी। यहाँ से देख लेते हैं, ये फिर से एक ट्रक की पिक्चर्स हैं और देखिए इस टाइप के ट्रक्स इसमें आपको मिल जाएंगे कि आप इसमें सामान रख सकते हैं, ये भी रख सकते हैं और ये भी रख सकते हैं। तो हमारा जो ट्रक है वो ये वाला है और रिमोट की इन्फॉर्मेशन दी गई है, बैकवर्ड फॉरवर्ड के लिए है और ये राइट लेफ्ट के लिए है। तो जल्दी से करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग एंड टेस्टिंग। कीमत की बात करें गाइस, इसकी जो कीमत है वो है 400 रुपीज़ और ये मैंने परचेज़ किया ऑफलाइन मार्केट से। आप इसे ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं और ये गाइस है 3 साल से ऊपर के बच्चे के लिए। तो जल्दी से करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो ऐसे कर दिया हमने ओपन और निकालते हैं अपनी ट्रक को। तो गाइस, ये बैटरी हमें मिलती है इसके अंदर 1.2 वोल्ट वाली 3 बैटरीज हैं। इसे हमें इंस्टॉल करेंगे और ये है इसका चार्जर जिससे कि ये चार्ज होगा। ठीक है, और काफ़ी अच्छा लग रहा है, बिल्कुल रियल जैसा होता है। पावर यहाँ लिखा हुआ है, आगे स्क्रीन टाइप की दी हुई है और ये देखिए। तो यहाँ लगेगी बैटरी। पहले हम इसको ओपन करके देखते हैं कि इसमें हमें क्या मिलता है। तो इसमें हमें कुछ भी नहीं मिलता गाइस, ये पूरा खाली है। ठीक है, तो इसको हम कर देते हैं बंद और इसमें डालते हैं हम फटाफट बैटरी और इसके बाद फिर करेंगे इसको टेस्टिंग करके देखेंगे। गाइस, यहाँ डलेगी बैटरी। ये वाली बैटरी तो गाइस डल गई है बैटरी। जल्दी से करते हैं इसकी टेस्टिंग। वाह, काफी फास्ट है। तो चलिए चले जाते हैं आउटडोर में। तो चलिए चलते हैं। तो क्या आई होप आपको वीडियो पसंद आया हो। प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और ऐसे यूजफुल वीडियो देखने हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू एंड बाय बाय।